Topic of today's lecture is wealth and PKI structures. What are wealth and PKI structures? These are generally characterized by more or less pronounced ridge and furrows producing a series of ribs extending the direction of web threads. What does it mean that there are pronounced lines across the width of the fabric? Okay, like what is the basic structure of a twill weave? Basic identity of twill weave was diagonal lines. Here in welt and PKI structures, the lines are parallel to in the direction of web threads, and these are much more pronounced than the other structures. Okay, so this forms like a ribs like structures. Ribs मतलब पसलियाँ जो होती हैं वैसा स्ट्रक्चर बनता है. PKI स्ट्रक्चर कंसिस्ट ऑफ प्लेन फेस फैब्रिक कंपोज्ड ऑफ वन सीरीज ऑफ वार्प एंड वन सीरीज ऑफ वेब थ्रेड्स एंड अ सीरीज ऑफ बैक और स्टिचिंग वार्प थ्रेड्स. मतलब क्या है कि यहाँ पे दो थ्रेड्स वार्प के यूज किए जाते हैं. देर आर टू वार्प थ्रेड्स, वन इज फेस एंड वन इज फॉर स्टिचिंग. द स्टिचिंग एंड्स आर प्लेस्ड ऑन अ सेपरेट बीम विच इज हैवीली वेटेड टू प्रोवाइड अ ग्रेटर टेंशन टू द स्टिचिंग वार्प. What does it means that there are basically minimum two series of warp threads and minimum one series of web thread. One is face warp and other is stitching warp. So the stitching warp beam is heavily tensed. The loom equipment necessary for manufacturing of PKI structures are Dobie looms with two warp beams, one for face warp under normal tension and another for stitching warp under heavy tension. A fast read beat up mechanism and a drop boxes these are generally required for wedded PKI structures. Okay, so a normal welt or PKI structure we can use only one series of web threads, whereas for wedded structures we need two series of web threads, so we require drop box mechanism. The tight stitching ends are interwoven into a plain face structure with the result that the latter is pulled down and the indentation is formed on the surface. In order to increase the prominence of the unstitched portion of the cloth, the wedding picks are normally inserted between the tight back stitching ends and the slack face fabrics. मतलब क्या है कि जो स्टिचिंग एंड्स होते हैं वो हैवीली टेंस होते हैं, इसलिए वो नीचे खींच लेते हैं, और जो फेस वार्प है वो लूज टेंशन में, इसलिए वो ऊपर की तरफ एक इंडेंटेशन सा फॉर्म करेंगे. ठीक है, और उस इंडेंटेशन को और ज़्यादा प्रोमिनेंस बनाने के लिए हम वेडेड पिक्स यूज़ करते हैं. कैसे बनाते हैं उसको हम थोड़ी देर में समझते हैं. स्टैंडर्ड क्वालिटी पर पर्टिकुलर्स फेस वार्प नॉर्मली 30s एंड 60s में यूज़ किए जाते हैं. यान काउंट स्टिचिंग वार्प 20 मतलब थोड़ा सा हैवी कोर्स यान यूज़ किया जाता है स्टिचिंग के लिए, और इसी तरह वेफ्ट जो है 40s टू 70s एंड्स पर इंच पिक्स पर इंच. इसमें भी वेफ्ट में भी अगर हम वेडेड यूज़ करते हैं तो नॉर्मली वेडेड वेफ्ट थोड़ा सा कोर्स यूज़ करते हैं. These are the basic categories of welts, ordinary welt and wedded welt. Wedded welt में loose back welt and fast back welts. कैसे कैसे बनते हैं वो समझते हैं. Ordinary welt structures. In these type of welt structures, the indentation form continuous sunken lines which runs horizontally in the cloth. The number of face peaks in the width of a cord is varied according to the requirement, but usually the number of consecutive peaks that are unstitched should not exceed 12. ये थोड़ा सा आगे समझ में आएगा. देखिए ये इसका बेसिक स्ट्रक्चर है, तो इस बेसिक स्ट्रक्चर में जो अनस्टिच्ड है, जो स्टिचिंग वार्प है, स्टिचिंग एंड्स हैं, वो जितना कंटिन्यूस अनस्टिच्ड लेंथ है उस लेंथ की बात की गई है यहाँ पे. ये जो 12 पिक्स की जो बात है कि अनस्टिच्ड लेंथ ऑफ
stitching yarn should not be greater than 12. ओके अभी ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है, इसको बनाना कैसे है पहले वो देख लेते हैं. ओके सो हाउ डू वी मेक ऑर्डिनरी वेल्ट स्ट्रक्चर. ओके फर्स्ट ऑफ ऑल जस्ट सी दीज फेस वार्प्स. ओके दीज एफ वार्प्स, दिस वन दिस वन दिस वन this one. Okay, only these four face warps, forget about the webs and these s warps, इनको बाद में देखेंगे, पहले फेस वार्प को देखो. अभी फेस वार्प में हमें क्या करना है, सबसे पहले फेस वार्प को हमने प्लेन वीव में भरना है. वी हैव टू फिल प्लेन वीव इन फेस वार्प्स. ओके सो this, if this is up then this is down, this is up again, this down, this is up. Okay, similarly the second face, this one, if this was up then this is down and this is up, next down, next up, next down, next up. Similarly the third face we just filled up these in plain weave. Okay, now these stitching ends, stitching face, stitching warp, we have to fill these stitching warp in the last two positions where we have written stitching weft. Okay, although these are the same weft yarn, F and S are same, just the difference is that we are stitching these stitching ends at these two positions only. Okay, so stitching end is up on only these two position and down here. Okay, so what is the float length? 1, 2, 3, 4. So there is float length of 4 ends for stitching ends. Okay. Now if we can see here, as we have learned how to make this particular weave, these are same, all the same. Okay, these are just the this one is 6x6. This one is 6x6, this one is 6x8, nothing else. Okay, rest is same. Now if we can see here, this is the weft wise cross section of the fabric. Okay, weft wise cross section of the fabric, here 1 and 3, these two are the face warp yarns. As we can see here, this one is 1, this one is 3, this one is 1, this one is 3. Okay, so 1 and 3 are the face warp yarns which are woven in plain weave, whereas 2 is the stitching yarn which has one, this has a longer stitch length, float length. Second thing is that this stitching end is on higher tension than face ends. Okay, so what this will do, this that it will stretch this. Okay, तो इससे होगा क्या, ये जब इसको स्ट्रेच करेगा तो ये जो फेस एंड्स थे और ये जो चार पिक्स जो इंसर्ट हुई हैं ये ऊपर उभर के आएंगी. ठीक है, तो इस टाइप का एक स्ट्रक्चर बनेगा और ऐसे ऐसे जब पूरी लेंथ में जब स्ट्रक्चर्स बनेंगे तो वो सारे ऐसे रिब्स फॉर्म करेंगे. ठीक है, स्ट्रेट लाइंस बनेंगी ऐसे, स्ट्रेट लाइंस बनेंगी वेफ्ट वाइज डायरेक्शन में. ठीक है, ये वार्प वाइज डायरेक्शन में रिब्स नहीं बनेंगी, ये रिब्स बनेंगी वेफ्ट वाइज डायरेक्शन में. ठीक है, अक्रॉस द विड्थ ऑफ द फैब्रिक.
Okay. Now, weft wedded welds. In this case of weld, the wedding threads can be introduced in weft way. The objective of the using the wedded thread is to enhance the prominence of horizontal cords and to make the cloth heavier. Okay, the wedding weft is coarser than the ground weft and is inserted as a pair of pick at a place. अब इसका बात का मतलब क्या है? सबसे पहले तो देखिए, ये जो वीव है बाकी सब कुछ सेम है, जो हमने ऑर्डिनरी वेल्ड स्ट्रक्चर देखा था बाकी सब कुछ सेम है, बस ये दो वेडेड वेफ्ट एंड्स इंसर्ट कर दिए. कौन से? ये जो यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है, ये कोर्स वेफ्ट यार्न्स हैं. ये किस लिए इंसर्ट किए हैं? ताकि ये जो उभार है, ठीक है, ये प्रोमिनेंटली दिखे. जो रिब्स हैं, रिब्स प्रोमिनेंटली बन के आए, उभर के आए, उसके लिए हमने कोर्स वेडेड वेफ्ट यूज़ किया है, ठीक है. अगर हम इनको कोर्स यूज़ करेंगे, मतलब अगर इनका काउंट डिफरेंट होगा नॉर्मल वेफ्ट से, तो हमें दो ड्रॉप बॉक्स यूज़ करने पड़ेंगे, दो अलग अलग वेफ्ट यार्न्स यूज़ करने पड़ेंगे, ठीक है. मीन्स इफ़ वी यूज़ two different weft yarns, one is coarser for wedded threads and one is normal for face threads, then we have to use a drop box mechanism or similar mechanism where we can insert two weft threads. Okay, अभी ये बनाना कैसे है वो देख लेते हैं. Similar to previous ordinary weld structures, the face ends, face warp is to be filled in plain weave, okay, except for the wedded weft ko khali chhod denge abhi, aur baki jo bachenge, jo face aur stitching ends jo bachenge, un sab mein face warp ko plain weave mein fill karna hai. Plain weave mein fill karne ke liye hame kya karna padega? Ye first up, second down. अब इन दोनों को, ये जो दो पिक दिख रही हैं हमको, इनको छोड़ देना है अभी के लिए, ठीक है, इनमें फिलिंग नहीं करना है, ठीक है. तो वन अप वन डाउन, देन दिस वन अप दिस वन डाउन, देन दिस वन अप, ओके. सिमिलरली सेकंड फेस, दिस वन वाज अप सो दिस वन इज़ डाउन, अप स्किप दिस टू, दिस वन इज़ डाउन, देन अप दिस वन इज़ डाउन, then okay. Now the third, similarly इन दोनों को skip करके, similarly the next one, this one is down, this one up, okay. अभी ये face तो हमने fill कर लिया, दूसरी बारी है stitching ends कहाँ पे हमने फिल करने थे? सिर्फ स्टिचिंग वेफ्ट जहाँ पे ये दिख रहा है, सिर्फ लास्ट के दो उसमें, ठीक है. तो लास्ट के दो में हमने स्टिचिंग एंड्स को फिल कर दिया. ओके, अभी बाकी क्या बच गया? वेडेड. तो वेडेड थ्रेड जो होगा, वेडेड थ्रेड को हम जो फेस वार्प था उसके नीचे से जाएगा और स्टिचिंग वार्प के ऊपर से जाएगा. वेफ्ट, वेडेड वेफ्ट, ठीक है. मतलब क्या हुआ कि अगर हम इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं सर्कल से, इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे जो वेडेड वेफ्ट है वो डाउन है. इसका मतलब वेफ्ट डाउन है, ये फेस वार्प अप है, ठीक है. यहाँ पे वेफ्ट अप है, ठीक है. अभी नेक्स्ट फेस पे फिर से वैसे ही,
मतलब क्या है कि जहाँ पे ये दिख रहा है सर्कल्ड क्रॉस, इसका मतलब है कि ये जो वेडेड वेफ्ट है ये यहाँ पे डाउन है, और जहाँ पे खाली है वहाँ पे वेफ्ट अप है। समझ गए? अभी ये दिखेगा कैसे? ये देखिए, यहाँ पे हमने देखा था कि ये दो और तीन, टू एंड थ्री वर फेस बार एंड वन इज नो सॉरी वन एंड थ्री आर फेस वार्प एंड टू इज स्टिचिंग वार्प। ओके, सो वन एंड थ्री आर दीज फेस वार्प एंड थ्री टू इज स्टिचिंग वार्प। ओके, सो हियर इट इज स्टिचिंग। स्टिचिंग मीन्स इट इज अबव द वेफ्ट। ओके, एंड दीज टू डार्क सर्कल्स आर वेडेड एंड्स, वेडेड वेफ्ट्स। ओके, वेडेड पिक्स। ओके, सो दीज वेडेड पिक्स आर बिलो द फेस वार्प यार्न्स एंड अबव स्टिचिंग वार्प यार्न। सो दिस विल मेक दिस रिब और दिस इंडेंटेशन मोर प्रोनाउंसिंग। ओके, नाउ फास्ट बैक वेल्स, इन दीज टाइप ऑफ स्ट्रक्चर्स द स्टिचिंग्स आर इंटरवोवन इन प्लेन ऑर्डर विथ ऑल और सम वेडेड पिक्स। ओके, नाउ स्टिचिंग एंड्स आर इंटरवोवन विद वेडेड पिक्स ऑल्सो। ओके, इन केस ऑफ फास्ट बैक वेल्स द रिडक्शन ऑफ फ्लोट लेंथ ऑफ द स्टिचिंग एंड ऑन द बैक ऑफ द फैब्रिक helps to produce more serviceable cloth, less liable to accidental damage। मतलब क्या है कि जो ये जो थे, चाहे वेडेड वेल था या नॉर्मल ऑर्डिनरी वेल था, इसमें जो स्टिचिंग एंड था उसकी फ्लोट लेंथ बहुत ज़्यादा थी, और ये हालांकि बैक साइड ऑफ द फैब्रिक है, बट स्टिल यहाँ पे तो चार पिक्स का दिख रहा है, ये 12 पिक्स तक की फ्लोट लेंथ बनती है इसमें। ठीक है, तो इसको और ज़्यादा सर्विसेबल करने के लिए हमने क्या किया, ये जो स्टिचिंग एंड था उसको भी इंटरवोव कर दिया वेडेड पिक्स के साथ। ओके, अभी इसमें बनाना कैसे है ये देखिए, यहाँ पे अगर समझ पाए हम तो फेस एंड्स जो थे वो एज इट इज जैसे पहले थे प्लेन वीव में फिल करने हैं, एक्सेप्ट फॉर वेडेड पिक्स। वेडेड पिक्स को खाली छोड़ के बाकी जितनी पिक बची उनमें फेस एंड्स को प्लेन वीव में फिल करना है। ठीक है, उसके बाद स्टिचिंग एंड्स जो हैं वो लास्ट के दो उनमें फिल करना है, लास्ट की दो जो पिक हैं उनमें स्टिच करना है। ठीक है, अभी यहाँ तक तो सिमिलर है पिछलों की तरह ही। जो वेडेड वेफ्ट है, एक तो वेडेड वेफ्ट की सीक्वेंस चेंज की गई है यहाँ पे, इससे पहले में अगर आप देखेंगे तो वेडेड वेफ्ट साथ में थे। ठीक है, देर वर टू कंसेक्यूटिव पिक्स ऑफ वेडेड वेफ्ट्स। यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि इंटरमिटेंट है, पहले एक वेडेड पिक आएगी, फिर दो फेस पिक है, फिर वेडेड पिक है, फिर दो फेस पिक है, फिर स्टिचिंग पिक्स है। दूसरी बात क्या है कि ये जो वेडेड पिक है, ये वेडेड पिक जो है इसको फेस एंड्स में तो सिमिलरली जैसे पहले था, फेस एंड के नीचे से जाएगा, इसलिए ये क्रॉस सर्कल क्रॉस लगाया है। ठीक है, यहाँ पे और यहाँ पे। ठीक है, जो वेडेड पिक है फेस एंड पे सिमिलर जैसे पहले जो था लूज वेल्ट जो स्ट्रक्चर था, यहाँ पे जैसे दिख रहा है हमें कि फेस पिक पे वेडेड पिक क्रॉस सर्कल क्रॉस। सर्कल क्रॉस का मतलब क्या है, एंड सर्कल क्रॉस क्रॉस का कि यहाँ पे पिक डाउन है और वार्प अप है। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे भी पिक फेस एंड्स के नीचे से ही जाएगी, तो एंड सर्कल क्रॉस लगाया है हमने। ठीक है, सेम सारे फेस वर्क में। अब जो स्टिचिंग एंड्स जो थे, ये जो दो स्टिचिंग एंड्स थे इनमें हमने
एक में तो वेडेड पिक को डाउन कर दिया, ठीक है, और सेकंड में सेकंड वेडेड को अप कर दिया, मतलब जो फर्स्ट स्टिचिंग एंड था वो पहली वेडेड पिक के ऊपर से जाएगा और दूसरी के नीचे से है, ठीक है। यहाँ पे स्टिचिंग एंड डाउन है, यहाँ पे स्टिचिंग एंड अप है, ओके। सिमिलरली जो सेकंड स्टिचिंग एंड था वो फर्स्ट वेडिंग पिक के नीचे से है, मतलब डाउन है, और सेकंड वेडिंग पिक के अबव है, समझ गए। तो जो स्ट्रक्चर बनेगा वो इस टाइप का बनेगा। यहाँ पे अब देखिए जो इंडिविजुअल स्टिचिंग एंड है, स्टिचिंग एंड जैसे ये जो था फर्स्ट वाला, फर्स्ट एंड थ्री तो फर्स्ट सॉरी फेस एंड्स हैं, सेकंड एंड फोर्थ आर स्टिचिंग एंड्स। तो अगर हम फोर्थ को देखेंगे तो ये यहाँ से स्टिचिंग हुई एक तो, ओके, फिर ये सिर्फ इतनी फ्लोट लेंथ है, तो ये एक तो फ्लोट लेंथ कम हो गई। दूसरा क्या हुआ कि जो नंबर ऑफ पिक्स इन फेस जो थी, जो ये जो रिज थी, रिब जो थी, ठीक है, ये जो इंडेंटेशन जो थी, ये रिब जो थी, उभार था, ये हम और ज़्यादा प्रोनाउंस कर सकते हैं, और ज़्यादा बड़ा कर पाए इसकी वजह से। क्योंकि अगर नॉर्मल वे में, अगर ये देखिए यहाँ पे 6 पिक्स हैं, तो 6 पिक का फ्लोट लेंथ बनता अगर हम इसको फास्ट नहीं करते, तो इसको इंटरव्यू नहीं करते स्टिचिंग एंड्स को, तो ठीक है, तो फ्लोट लेंथ 6 पिक्स की बन जाती जो स्टिचिंग एंड था उसकी, ठीक है। उसको कम करने के लिए अभी कितनी की फ्लोट लेंथ बच गई हमारी, सिर्फ 1 2 3 4, 4 पिक की फ्लोट लेंथ बच गई हमारी स्टिचिंग एंड की, ओके, क्योंकि यहाँ पे बीच बीच में वेडिंग पिक्स के साथ स्टिचिंग हो गया है, ठीक है। ये इतनी बात समझ में आ गई। अभी एक बात सोच के देखिए, इफ वी सी दिस पर्टिकुलर फिगर एंड दिस पर्टिकुलर फिगर, यहाँ पे भी हमें दिख रहा है, दीज आर टू, सॉरी, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू फिगर्स ए एंड बी। इन ए द वेडिंग पिक्स आर कंसेक्यूटिव, ओके, देर आर टू फेस पिक्स, देन टू वेडिंग पिक्स, देन टू फेस पिक्स एंड देन टू स्टिचिंग पिक्स, ओके। एंड हियर इफ यू कैन सी हियर देर आर टू फेस पिक्स, देन वन वेडिंग पिक, देन टू फेस पिक, वन वेडिंग पिक, देन टू फेस पिक एंड टू स्टिचिंग पिक्स। दिखने में ये दोनों ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन मशीन पर बहुत ज़्यादा डिफरेंस होगा। क्यों? अगर हमें दो जो फेस पिक है और वेडिंग पिक है, उन दोनों का काउंट डिफरेंट लेना है, इफ़ वी हैव टू डिफरेंट यार्न्स फॉर फेस पिक एंड वेडिंग पिक्स, देन ऑन नॉर्मल शटल लूम वी हैव टू यूज ड्रॉप बॉक्स मैकेनिज्म, एंड देयर शुड बी 2x2 ड्रॉप बॉक्स मैकेनिज्म, ओके। सो और वी कैन यूज 2x1 ड्रॉप बॉक्स मैकेनिज्म ऑल्सो, लाइक देर आर टू ड्रॉप बॉक्सेज ऑन वन साइड एंड वन शटल बॉक्स इन अदर साइड। सो इन दैट केस वन वेफ्ट हैज़ टू बी यूज इन टू पिक्स, टू कंजिक्यूटिव पिक्स, ओके, क्योंकि हमारे पास रिसीविंग एंड पे सिंगल शटल बॉक्स है, ओके। सो अगर हमें सिंगल वेडिंग पिक यूज करनी है, तो उस कंडीशन में दो कंडीशन होंगी, या तो हमारे पास 2x2 का ड्रॉप बॉक्स मैकेनिज्म होना चाहिए, दोनों साइड दो ड्रॉप बॉक्स मैकेनिज्म हो, अदरवाइज वी कैन यूज सेम वेफ्ट यार्न फॉर फेस एंड वेडिंग पिक्स। इन दैट कंडीशन ऑल्सो वी कैन यूज सिंगल बॉक्स मैकेनिज्म, सिंगल शटल बॉक्स मैकेनिज्म, ओके। That's all for today, guys. Thank you.